उस्ताद जी कहाँ से आप? हम छत्रगंज हरियाणा से। छत्तीसगढ़ हरियाणा से। अब इसका इलाज डॉक्टर इलाज हो रहा है इसका धीरे धीरे। जी, हम अपने लैपटॉप से ज़रा जानकारी हासिल करेंगे ना, स्टार्ट तो होगा हमारे जो लेकिन जितने भी चलाया 3-4 बार तो ये मशीन बंद होते रहा, पता नहीं 3-4 बार होते रहा मशीन ही बंद। हमारे जो मिस्त्री आज लाए हमने कंपनी से, ये बहुत खतरनाक, इनका बड़ा नाम चला हुआ है। बड़ा नाम चला हुआ है इनका कंपनी से। मारो एक बार स्टार्ट। कंपनी से बड़ा नाम चला हुआ। अब देखो कैसे स्टार्ट हो जाता है सीधे ही। ये पूरे देख लेंगे कल यूट्यूब पे सर्च मार लेना सीधी बात। नहीं आवाज़ नहीं, आवाज़ वो बता रहा नहीं जो होना चाहिए। क्या मुझे अगर स्टार्ट होता ना मशीन में, इंजन में थोड़ा वो भारी आवाज़ आ जाता। बदलाव आ जाता? पतला नहीं, भारी आवाज़ आता। पतला कैसे आएगा भाई? बदल जाता आवाज। अब वही तो भारी हो जाता जब डीजल जाएगा चलेगा। पंप स्विच खराब हो गया। हैं? पंप स्विच खराब हो गया। पंप स्विच खराब हो गया। ये डायरेक्ट नहीं पहुंचेगी करंट उधर? हैं? नहीं डायरेक्ट तो उसका बेल निकालना पड़ेगा। डायरेक्ट मत बनाओ यार, डायरेक्ट मत बनाओ। जो बनाना है तो परफेक्ट बनाना। डायरेक्ट ये यार रिंग में दिया है, डाल में दो ना। रिंग दिया ना आपको। हाँ डाल में चाहिए, डाल में। डाल नहीं है, डाल ले।